अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप सब कैसे? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हमारी ये छोटे चैतनों की फरमाइश थी कि चिकन फ्राई खिलाई जाए। आज ये पूरी चिकन फ्राई तैयार करी। ये चटनी है दही से खाने के लिए, दही वाली चिकन को खाने के लिए। और ये कांदा है, प्याज है और जलजीरा है। और ये पार्टी बनाने के लिए तैयार हैं। ये सबसे पहले हैं अनु हैं, ये फ़बिया हैं, ये रुब्बा हैं। मौज मस्ती पार्टी बना रहे हैं अपनी, बहुत बढ़िया करके। कितना अच्छा लग रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत बढ़िया करके। खाने की तैयारी में है, ये अपने जुगाड़ तुगाड़ में लगे हुए हैं पूरी तरीक़े से। और ये टांग इंतज़ार देख रही है इनकी, इसको कब उठाएं कब खाएं। ये इस फिराक में लगे हुए हैं पूरी तरीक़ों से, पूरे के पूरे। अल्हम्दुलिल्लाह, कितना प्यारा है।